जी, अस्सलाम वालेकुम। आपको ये बताना चाहता हूँ कि आल्ट सीज़न क्या होता है? ये क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में अगर आप सुनते हो कि आल्ट सीज़न आ चुका है, आल्ट सीज़न जा चुका है, तो इसका क्या मतलब है? इस वीडियो के अंदर मैं आपको तफ़सील से बताऊँगा और कुछ कॉइन्स ये भी बताऊँगा कि वो किन कॉइन्स में से आपको जो है ना बेनिफिट्स हो सकता है इस आल्ट सीज़न के अंदर, तो वीडियो आपने पूरी देखनी है। देखें, क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में आपको पता है कि सबका जो मान लो कि जो अब्बा जी हैं, वो क्रिप्टो की दुनिया में वो है बीटीसी। अब बीटीसी के अलावा जितने भी दुनिया में कॉइन्स हैं, आए थे या आएँगे, वो सारे आल्ट कॉइन कहलाते हैं। तो आल्ट कॉइन का मतलब ये है कि आल्ट सीज़न का मतलब ये है कि अब जो बीटीसी है, उसकी मूवमेंट जो है वो किसी एक सर्कल के अंदर रहेगी। मुमकिन है बीटीसी की प्रेडिक्शन तो अभी ये है कि 125, 150 और 200 के जितनी उसकी बाइंग हो रही है, जितना वो कंट्रीज़ के अंदर जो है ना एक्सेप्ट होता जा रहा है, उसकी प्रेडिक्शन तो कन्फर्म है कि वो जाने वाला है। अब इसके साथ-साथ जो आल्ट सीज़न का ये सीन है कि हर कॉइन जैसे कि इथेरियम है 1700 पे था, 1800 पे आ गया, 1800 से 2 पे जाएगा, 2 से 2500 पे और 2500 से 3000 पे जाएगा इंशाल्लाह। जो लोग मिसाल के तौर पे नुकसान में बैठे थे, अब वो फ़ायदे में आ जाएँगे। और आपको मैं ये बताना चाहूँगा इस सीज़न के अंदर जितने कम डॉलर वाले कॉइन्स हैं ना, आप उन पे फ़ोकस करें। फ्लोकी पे फ़ोकस करें, पेपे कॉइन पे फ़ोकस करें, डॉज कॉइन पे फ़ोकस करें, शिबा कॉइन पे फ़ोकस करें, पाई कॉइन विच इज़ माय फेवरेट, ठीक है? अगर आप बात करो इस टाइम तो लोएस्ट पे है, लेकिन ये 1, 2, 3 डॉलर कुछ भी नहीं है इसके लिए। ये तो अभी इसकी सप्लाई जो है ना वो अभी बढ़ रही है, तो इस वजह से प्राइस से खड़े हुए हैं, लेकिन फिर भी सप्लाई बढ़ने के बावजूद वो 0.64 60 के ऊपर खड़ा हुआ है। तो जितना हो सकता है इस सीज़न में कमाओ। अगर व्हाट्सएप ज्वाइन नहीं किया तो shaniqbal.com विज़िट करो। आपको व्हाट्सएप चैनल भी मिल जाएगा, टिकटॉक भी और यूट्यूब भी मिल जाएगा। बहुत आसान है, ब्राउज़र में जैसे वेबसाइट विज़िट करते हैं वैसे करें। तो आप लोगों को मैं ये बताना चाहता हूँ, सीज़न स्टार्ट है, प्रॉफ़िट कमाना शुरू करो। विश यू ऑल द बेस्ट।